हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल एवरी टेंथ हेल्थ केयर। तो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है बायोरेक्स DX सिरप के बारे में। तो बताऊंगी इस सिरप के फ़ायदे, नुकसान, डोसेज, प्राइस और वेट क्या है। तो सारी जानकारी जानने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। तो फ्रेंड्स, जो सिरप को मैं दिखा रही हूँ ये एक खांसी का सिरप है और ये एक एंटी एलर्जिक सिरप है। बायोरेक्स DX सिरप सूखी खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। यह सिरप आपके खांसी को बहुत जल्दी ठीक कर देता है और बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है इस सिरप का। तो बात कर लेते हैं इस सिरप के फ़ायदे के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर किसी को टॉन्सिल हो जाती है तो उसमें भी यह सिरप यूज़ किया जाता है। सूखी खांसी के लिए तो ये सिरप बेहतरीन ही है, इसका रिज़ल्ट अच्छा है सूखी खांसी के लिए। आँखों से पानी का निकलना या नाक बहना, उसमें भी इस सिरप का यूज़ कर सकते हैं। सूखी खांसी में छाती में जमे हुए कफ को भी यह सिरप निकालता है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं कफ के लिए भी। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो इस सिरप के कुछ ज़्यादा साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बस जब भी इस सिरप का यूज़ करें उतनी मात्रा में ही करें जितना डॉक्टर ने आपको बताई हो, वरना अगर आप ज़्यादा डोज लेते हैं एक बार में तो आपको कुछ ज़्यादा नींद आ सकती है। अब बात करते हैं सिरप की प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस है 115 रुपये और वेट है 100 ml और इसका एक्सपायरी डेट है 3 साल। 3 साल तक आप फ्रेंड्स इसका यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसके डोज की। तो 18 वर्ष से ऊपर के लोग इसे 5 ml सुबह शाम दोपहर 3 टाइम ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इस सिरप की सावधानियों के बारे में। तो इस सिरप का यूज़ करने से पहले शीशी को अच्छी तरह से हिला लें, तभी यूज़ करें। इस सिरप का यूज़ बिना डॉक्टर की पर्ची से ना करें। इस सिरप का यूज़ छोटे बच्चे को ना करवाएं और इस सिरप का यूज़ लंबे समय के लिए ना करें। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर इस सिरप के बारे में और कुछ भी जानकारी जाननी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें।